हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल डैनियल व्हील्स। कैसे आप सब लोग। तो आज का जो वीडियो है शॉर्ट वीडियो होगा। इसके ऊपर एक बेसिक एक नॉलेजेबल वीडियो कि आप अपने कार में आप मॉडिफिकेशंस करते हो तो आपको एलॉय व्हील्स चेंज करने चाहिए या नहीं। अगर चेंज कर रहे हो तो कौन से साइज़ में चेंज करिए और कौन से ब्रांड लेना चाहिए। तो अब मैं आपको जल्दी से जाके मेरे कार के एलॉय व्हील्स दिखाता हूँ। मेरी कार है अल्ट्रॉस डीजल 2020 मॉडल, टॉप मॉडल है मतलब। और मेरे कार्स में ऑलरेडी एलॉय व्हील्स आते थे कंपनी से ही, बट मुझे उनका लुक इतना मतलब ऑब्वियसली वो लुक भी काफ़ी अच्छा है। अल्ट्रॉस का जो स्टॉक एलॉय व्हील्स है वो भी टॉप मॉडल में, बट मुझे थोड़ा स्पोर्टी लुक चाहिए था जो कार के ओवरऑल कैरेक्टर को मैच करे। और वो जो कंपनी के स्टॉक एलॉय व्हील्स है वो थोड़े से दिखने में काफ़ी ऐसे बल्कि लगते थे, तो मुझे इसीलिए वो लुक पसंद नहीं था। बिकॉज उसको देख के उसको ऐसा वेट लगता था कार में, ऐसे इट इज़ टू फील एज इफ कार इज़ वेरी हैवी। तो मुझे वो एलॉय व्हील्स चेंज करने थे, इसलिए मैंने कार लेने के बाद अराउंड 6-7 महीने के बाद वो एलॉय व्हील्स चेंज कर दिए थे। तो आपको मैं जल्दी से मेरे एलॉय व्हील्स दिखाता हूँ। तो ये है 16 इंच के एलॉय व्हील्स, और मैंने जो एलॉय व्हील्स की साइज़ है वो 16 इंच ही रखी है, बिकॉज 16 इंच में ही अल्ट्रॉस के ओरिजिनल एलॉय व्हील्स आते हैं। और ये है बोल्ट परफॉर्मेंस के, एज यू कैन सी। सो ऑब्वियसली दिस इज़ इट्स अ स्पोर्ट्स ब्रांड, बट आई गेस वो शायद चाइना हो सकता है। आई एम नॉट श्योर अबाउट इट, बिकॉज मैंने ये ब्रांड तो काफ़ी कार्स में देखा है, काफ़ी कार्स में मैंने बोल्ट के व्हील्स देखे एंड इट लुक्स गुड ओवरऑल। द स्टांस ऑफ द कार इज़ वेरी गुड, एज यू कैन सी। और ये अराउंड हाफ इंच कार के बाहर रहते हैं। आई शो यू फ्रॉम बिहाइंड, as you can see this। तो उसके बिकॉज ऑफ दैट कार का जो स्टैंड है बहुत काफ़ी अच्छा हो जाता है। तो मेन पॉइंट ऑफ डिस्कशन अभी ये होगा कि अगर आप एलॉय व्हील्स चेंज कर रहे हो तो आपको कौन से साइज़ में चेंज करना चाहिए और क्या आपको साइज़ अप करना चाहिए नहीं। तो मैं काफ़ी बार देखता हूँ गाइस, मतलब मुझे ऐसे कोई पर्टिकुलर रीजन या कोई एरिया और स्टेट ऑफ इंडिया में पॉइंट आउट नहीं कर रहा है, बट काफ़ी बार मैं देखता हूँ जो दिल्ली साइड में जो लोग हैं वो जो मॉडिफिकेशन करते हैं वो काफ़ी यूजलेस मॉडिफिकेशन है। अगर उनकी कार में 18 इंच के एलॉय व्हील्स रहेंगे तो वो 20 इंच के लगा लेते हैं, बट दैट मॉडिफिकेशन इज एब्सोल्युटली वेरी बैड मॉडिफिकेशन। मतलब बोलते हैं ना वो छपरीगिरी होती है, और दैट इज़ एब्सोल्युटली बैड फॉर योर कार एंड द सस्पेंशन। तो मेरा रिकमेंडेशन हमेशा यही होगा, अगर आप एलॉय व्हील्स चेंज कर रहे हो तो मेक श्योर कि आप वही साइज़ में लें जो एक्चुअल गाड़ी का साइज़ हो। अगर आपके कार में 16 इंच के एलॉय व्हील्स है तो 16 इंच के लिए समझ लीजिए। आपने अगर कार बेस मॉडल ली और आपके कार के बेस मॉडल में 14 इंच के स्टील व्हील्स रहेंगे, तो आप ये चेक करिए कि आपके कार के टॉप मॉडल में एलॉय व्हील्स कितने इंच के आते हैं, और मैक्सिमम वही इंच के एलॉय व्हील्स लें, उससे ज़्यादा ऊपर ना जाए। बिकॉज रीज़न मैं आपको बोलता हूँ, जब आप एलॉय व्हील्स का साइज़ अप करते हो तो ऑब्वियसली साइज़ बढ़ेगा तो उसका विड्थ भी बढ़ता है, और जितना विड्थ बढ़ता है उतना टायर बाहर आता है। ऑब्वियसली दिखने के लिए बहुत कूल लगता है कि वाह टायर कितना बाहर आ रहा है, कार का लुक बहुत स्पोर्टी आ रहा है। बट सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है, जब टायर बाहर आता है तो कार का जो फिजिक्स रहता है वो फिजिक्स चेंज हो जाता है। बिकॉज ऑफ दैट सस्पेंशन में बहुत ज़्यादा लोड पड़ता है, सस्पेंशन बहुत जल्दी खराब होता है। आपका टायर जो रहता है, टायर पे गाड़ी पे जब लोड गिरता है, जब टायर बाहर आता है तो टायर ऐसा अंदर के साइड में बेंड हो जाता है, इधर इट गोज इनसाइड और इट कम्स आउटसाइड। तो दोनों भी केस में टायर का वेयर एंड टायर बहुत इम्प्रॉपर होता है, दैट इज़ वेरी बैड फॉर योर टायर। ऑल्सो सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से इट इज़ वेरी बैड, बिकॉज कार प्रॉपरली बैलेंस होती नहीं, डिसबैलेंस हो जाती है। और आप जब कार के अंदर पूरा वेट भरते हो, मतलब पीछे पूरे लगेज के साथ फुल कैपेसिटी में कार चलती है, मतलब समझ लो कि कार अगर 7 सीटर है तो पूरे 7 लोग बैठते हैं, या फिर 5 सीटर पूरे 5 लोग बैठते हैं, तो वो टाइम में कार का ब्रेकिंग भी गंदा हो जाता है, कार के सस्पेंशन गंदा हो जाता है, कार का राइड क्वालिटी एकदम गंदा हो जाता है, टायर वेयर एंड टायर अनइवन रहता है। दैट इज लाइक एवरीथिंग इन ऑल पॉसिबल वे इट्स अ बिग नो फॉर दैट। सो मेरा रिकमेंडेशन हमेशा यही रहेगा कि एलॉय व्हील्स अगर आप चेंज कर रहे हो बिकॉज आपको लुक थोड़ा अच्छा चाहिए, या फिर आपकी कार बेस मॉडल है या फिर मिड मॉडल है, आपको एलॉय व्हील्स नहीं मिले हैं, तो बेस्ट थिंग इज टू चेक कि आपके कार में टॉप मॉडल में कौन से कितने इंच के एलॉय व्हील्स होते हैं और सिर्फ उतने इंच के एलॉय व्हील्स लगाए। तो इसलिए मैंने मेरे अल्ट्रॉस में 16 इंच के ही एलॉय व्हील्स लगाए, बिकॉज अल्ट्रॉस के टॉप मॉडल में 16 इंच के एलॉय व्हील्स मिलते हैं। मैंने बहुत सारे लोग देखे जिन्होंने 17 और 18 इंच के लगा के रखे हैं, दैट इज़ एब्सोल्युटली बैड मॉडिफिकेशन। मैं वो चीज़ कभी रिकमेंड नहीं करूँगा। एक तो उसमें बहुत पैसा भी वेस्ट होता है, बिकॉज ऑफ एलॉय व्हील्स के पैसे अलग भरोगे। मेरे जो ये एलॉय व्हील्स है वो 25,000 के है।
और द बेस्ट थिंग इज जो मेरे ओरिजिनल एलॉय व्हील्स थे वो भी मैंने 25,000 में सेल किए, और ये मैंने नए वाले भी 25,000 में खरीदे. दैट मीन्स आई डिड दिट मॉडिफिकेशन इन ऑलमोस्ट नो लॉस नो प्रॉफिट बेसिस. तो बिकॉज ऑफ दैट मुझे मेरे पॉकेट से कुछ भी पैसा भरना नहीं पड़ा, तो इसीलिए मैंने मॉडिफिकेशन किया. तो अगर मैंने ऑब्वियसली मैंने जो डीलर था जहाँ से मैंने व्हील्स खरीदे ये रिम्स आई मीन एलॉयस, उसको पूछा था कि 17 इंच के कितने के मिलते हैं. तो ही सेड में 30,000 का सेट आ जाएगा 4 व्हील्स का. ऑब्वियसली मैं वो 17 इंच वाले लगाने नहीं वाला था, मुझे सिर्फ इंक्वायर करना था कितने का रहता है. तो उसमें बहुत पैसा वेस्ट होता है गाइस. आप ही समझ लो 30,000 के आप एलॉय व्हील्स लगाए 17 इंच के, और ऑब्वियसली 17 इंच के एलॉय व्हील्स से आपको टायर भी 17 इंच के लगेगा, तो टायर आपको लगाने जाएंगे तो फिर से 35-40,000 तो उसमें घुसने वाले हैं. मतलब फालतू में आपके ऑलमोस्ट 1 लाख रुपीज़ वेस्ट हो जाएंगे उसमें ऐसे अराउंड. तो दैट्स अ नो ब्रेनर. उसको वो चीज़ करने की ज़रूरत ही नहीं है. अगर आपको कार का अच्छा लुक चाहिए तो आप एलॉय व्हील्स लो जो सेम कार के रिकमेंडेड कंपनी की इंचेस, दैट इज 16 इंच या 14 या 15 वॉट एवर योर कार इज. तो अगर आपको पता रहेगा मेरी दूसरी कार है वैगनर, उस पर भी मैंने एलॉय व्हील्स चेंज करके रखे, बिकॉज वो टॉप मॉडल होके भी वैगनर में 2017 के टाइम उसमें स्टील व्हील्स ही आते थे, और इसलिए मैंने उसमें 14 इंच के ही एलॉय व्हील्स लगाए. मैंने 15 इंच की नहीं लगाए, बिकॉज मुझे यही रीज़न था, बिकॉज कार का मुझे जो फिजिक्स है वो ख़राब नहीं करना है, और बाकी सब जो टर्म्स है मतलब बाकी जब जो कंडीशन है आपने सेफ्टी एंड ऑल वो सब चीज़ें ध्यान में रखते हुए मैंने वही सेम मॉडिफिकेशन किए. सेम गोज विथ माई अल्ट्रॉस. तो अगर आप मुझे पूछेंगे कि मैंने क्या चेंज फील किया ये एलॉयस लगाने के बाद, तो अगर मुझे आप बोलोगे कि माइलेज ड्रॉप वगैरह हुआ, तो ऑब्वियसली माइलेज वगैरह कुछ ड्रॉप नहीं हुआ, बिकॉज सेम थिंग अगेन कि 16 इंच के ये तो ज़्यादा अगर बड़े एलॉय व्हील्स नहीं लगा रहे हो दैट मीन्स वेट में ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं होता. दैट्स वाई माइलेज तो कुछ ड्रॉप नहीं हुआ, ऑलमोस्ट सेम ही है. एंड ऑब्वियसली मैंने कभी मेरे ओरिजिनल एलॉय व्हील्स और ये एलॉय व्हील्स को मैंने एक्चुअली उसका वेट चेक नहीं किया, बट आई डोंट थिंक उसमें कुछ ज़्यादा फ़र्क रहेगा. एक चीज़ मैंने ऑब्जर्व की जो मैंने आपको बताया था कि जो मेरे अभी ये नए वाले एलॉय व्हील्स है वो थोड़े से अराउंड हाफ इंच कार के बाहर आते हैं, अराउंड हाफ इंच. तो दैट लुक्स स्पोर्टी, बट द मोमेंट आई पुट दैट एंड मैंने गाड़ी बाहर निकाली तो जो रोड पे छोटे छोटे भी क्रैक्स या बम्प्स रहते हैं, या फिर जो स्पीड ब्रेकर्स रहते हैं, या फिर ब्रिज के ऊपर जो जॉइंट रहता है, वो छोटे छोटे जॉइंट भी मेरे को बहुत हार्ड फील होते हैं कार के अंदर. मतलब जो कार के अंदर ऐसा डप डप ऐसा साउंड जो आता है ना जब कार पास होते है कोई चीज़ के ऊपर से, वो ज़्यादा फील होता है. तो ये एक डिसएडवांटेज है एलॉय व्हील्स चेंज करने का, बिकॉज जो कंपनी फिटेड एलॉय व्हील्स रहता है वो एक ऑब्वियसली उन्होंने वो कार के ऊपर स्टडी किया होता है कि बेस्ट आपको राइड कंफर्ट कैसे मिलेगा. और जब आप एलॉय व्हील्स चेंज करते हो तो वो यूनिवर्सल फिट रहता है. यूनिवर्सल फिट मतलब आप कौन से भी कार में फिट कर सकते हो. तो बिकॉज ऑफ दैट जो कार का फिजिक्स है या फिर आप बोल सकते हो राइड कंफर्ट है वो चेंज हो जाता है. तो इसलिए मैं बोलता हूँ गाइस एलॉय व्हील्स आप कभी चेंज करोगे तो मेक श्योर कि आप वही सेम साइज़ के लो. कभी भी एक साइज़ या 2 साइज़ ऊपर जाने की बिल्कुल ट्राई मत करो. उससे आप सभी चीज़ पे आप सभी चीज़ पे डिसएडवांटेज आएगा. आपका सेफ्टी भी कॉम्प्रोमाइज़ होने वाला है. आपको राइड कंफर्ट तो बिल्कुल मिलेगा नहीं. आपका खर्चा फालतू में होगा. आपको मोर रोलिंग मास आपको आपके कार को ज़्यादा रेजिस्टेंस झेलना पड़ेगा, बिकॉज हेवियर व्हील्स है. अगर कार डिज़ाइन की गई है 16 इंच के लिए और आपका उसको आप 18 इंच लगा रहे हो, दैट मीन्स कार पे ज़्यादा लोड आएगा. तो हर चीज़ में इट इज़ अ बिग नो. So I recommend never to change alloy wheels or to upsize the alloy wheels. Stick to the company recommendations. And yeah, मतलब मुझे यही वीडियो में वही एक्सप्लेन करना था कि alloy wheels आप कैसे यूज़ कर सकते हो. एंड अगेन फिर से आप मुझे पूछोगे कि मुझे क्या डिफरेंस लगा, तो कुछ माइनर से डिफरेंस है. मुझे अभी तो मुझे आदत हो गई है वो डिफरेंस की, मेरे को तो फ़र्क नहीं समझता. बट जो मेरे दूसरे दोस्त हैं जिनके पास अल्ट्रॉस है, अगर जो वो मेरे अल्ट्रॉस में आके बैठते हैं तो उनको फट से वो इमीडिएटली दे नोटिस डिफरेंस ही मेरे अल्ट्रॉस में थोड़े से जो छोटे मोटे क्रैक्स और बम्प से ज़्यादा फील होते हैं, बिकॉज ऑफ मेरे एलॉय व्हील्स थोड़े से बाहर स्टिक आउट होता है मेरे कार के बॉडी के बॉडी यहाँ पे, और थोड़े एलॉय व्हील्स बाहर रहते हैं. बिकॉज ऑफ दैट थोड़ा सस्पेंशन में फिजिक्स में चेंज होता है. बट दैट्स इट. आई मीन दैट्स द मेन पॉइंट टू टेक अवे दैट एलॉय व्हील्स कभी भी आप एक्स्ट्रा साइज आप कभी ना करिए. जो नॉर्मल रिकमेंडेशन है उसके साथ ही स्टिक करिए. तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आपको वीडियो में इन्फॉर्मेशन मिला हो. अगर आपको लगता है तो वीडियो मेरा अच्छा था तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. मिलते हैं अगली बार किसी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो में. अंटिल देन ड्राइव सेफ एंड बी सेफ.